वालेकुम वेलकम टू माय चैनल शानदार जायका आज हम बनाएंगे बीफ चिटकारा बोटी चलिए आइए रेसिपी स्टार्ट करते हैं इसके लिए मैंने आधा किलो बीफ लिया है बोनलेस बीफ इसको कढ़ाई में शामिल किया अच्छे से वॉश कर लीजिएगा एक छोटा प्याज शामिल किया इसके साथ ही एक छोटे छोटी चम्मच जो है वो हरी मिर्च शामिल किए लहसुन अदरक का पेस्ट शामिल किया और कुछ स्पाइसेस शामिल किए इसके साथ ही मैं इसके अंदर वन पिंच जो है वो फूड कलर शामिल करूँगी और दो कप पानी शामिल करूँगी क्योंकि मैंने प्रेशर में कुक नहीं करना है इसको तो इसलिए दो कप पानी शामिल किया मैंने और कचरी पाउडर शामिल कर दोगी ताकि जो हमारा गोश्त है वो अच्छे से टेंडर हो जाए जूसी हो जाए तो ये जल्दी कुक हो जाएगा इसे कुकिंग टाइम इसको पैंतालीस मिनट तक हम कुक करेंगे अच्छे से कढ़ाई में ये देखें ये कुक हो चुका है अच्छे से गल चुका है गोश्त हमारा तो इसमें जो पानी है बहुत कम रह चुका है इसको हम जो है पानी जो रह गया गोश्त अच्छे से कुक कु हो चुका है हमारा इसको हम अब पानी को खुश कर लेंगे ड्राई कर पानी को मज़ीद अच्छे से खुश कर लें जब ये देखें इसको जब कुछ ही टाइम लगेगा अब जल्दी से ये पानी जो है वो ड्राई हो जाएगा तो इसके लिए अब हमने इसके ढक्कन नहीं देना ये देखिए पानी ड्राई हो चुका है तो इसको अब हम चूल्हा बंद कर देंगे और ठंडा होने देंगे दूसरी तरफ जो है हम कढ़ाई में ना ऑयल से घी शामिल करेंगे घीचा गरम हो जाएगा कि नीचे आंच को थोड़ा सा तेज़ कर दें ये जो हमारा बीफ है वो भी ठंडा हो चुका है अब इसमें हम खुश्क धनिया कूटा हुआ शामिल करेंगे और दादर मिर्च शामिल करेंगे कुछ और कॉर्नफ्लावर शामिल करेंगे इसके अंदर और लेमन जूस शामिल करेंगे इसको इसको अच्छे से मिक्स कर लें ये देखें अच्छी तरह कोट कर लें सारी बोटियों को क्योंकि ये मसाला जो है नहीं तो निकल जाएगा लगेगा नहीं गोश्त के साथ अच्छे से कोट करना है इसको हमने पानी नहीं शामिल करना है ये लेमन जूस शामिल किया है ना हमने इसी से जो है वो कोट हो जाएगा इसके अंदर जो हमने इसमें कचरी पाउडर शामिल किया था उससे ये काफ़ी सॉफ्ट हो गई हैं जूसी हैं काफ़ी ये है हमारा जो बीफ है तो अब हम इसको ऑयल भी हमारा दूसरी साइड पे गर्म हो चुके हैं अब इसको हम शामिल करेंगे ऑयल के अंदर तो ये देखें ध्यान से शामिल कीजिएगा ये ऑयल गर्म है और तो इसको ये देखें शामिल कर रही हूँ कुछ हमारा जो है वो अच्छे से सॉफ हुआ हुआ था हमने कुक किया हुआ था तो उसको तो इसको हमने ज़्यादा फ्राई नहीं करना है कॉर्नफ्लॉर शामिल किया है तो ये ज़्यादा सख्त हो जाती हैं कि खाई नहीं जाती हैं तो ये बेहतरीन गला हुआ है बस इसको हमने जो है वो कलर देना अच्छा सा और इसके साथ ही हम इसके अंदर जो है वो कड़ी पत्ते शामिल कर देंगे अगर आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं आप ऐसे भी इसको बना सकते हैं लेकिन ये इसे जो है ऑयल के अंदर या इसके अंदर ये फ्लेवर अच्छा हो जाता है इसका शामिल करने से तो अच्छे से कड़ी पत्ते शामिल किए तो डाल के अच्छे से चला लेंगे और ये देखिए कैसी मज़ेदार किस्म की हमारी बीफ टिक्कारा बोली क्या है मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए बताइएगा और आप और आप कौन सी जो है डिश बनवाना चाह रहे हैं वो भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा शेयर कीजिएगा लाइक कीजिएगा थैंक यू मज़ेदार बीफ चटकारा बोटी तैयार है हमारी इसको लेमन स्लाइसिस के साथ जो है वो सर्व करें और साथ में रायता